वेलकम बैक टू माय चैनल। आज मैं आप लोगों के लिए होम रेमेडी लेके आई हूँ। और आप लोगों को पता है कि नॉर्थ साइड में जो है बहुत ज़्यादा विंटर स्टार्ट हो चुकी है, जिससे कि धीरे धीरे ये जो बीमारियां हैं वो भी आनी स्टार्ट हो जाती है। छोटे बच्चे से लेके बड़े सभी जगह, पहाड़ों में सब जगह जो है खांसी, आपने सुना होगा, खांसी जुकाम या नज़ला जिसे कहते हैं, वो होना स्टार्ट हो जाता है। क्योंकि बच्चे जो होते हैं ना, कितना उनको कपड़े पहनाए, कितना उनको पैक करके रखे, मगर कहीं ना कहीं से तब भी उनको जो है बीमारियां आना स्टार्ट हो जाती है। खांसी और जुकाम, ये तो पूरी सर्दियां उन बच्चों की नाक बहती रहती है। और इसका जो है बहुत ज़्यादा घरेलू इलाज है, बहुत ईजी है। और ये जो है खाने में जो है बहुत ज़्यादा टेस्टी भी होता है। बच्चे इसको जो है बिल्कुल मना नहीं करेंगे, और बनाना बहुत आसान है। इसका लेने का तरीका भी मैं आप लोगों को बताऊंगी। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। मैं बता देती हूँ इसमें क्या होम रेमेडी चाहिए। और ये वीडियो बहुत छोटी होने वाली है, मगर ये बहुत ज़्यादा कारगर होने वाली है और बहुत ज़्यादा आयुर्वेदिक है ये। और इसको जो अगर आप सेवन कर लेंगे, अगर महीने में अगर आप इसको 4 से 5 टाइम्स इसको यूज़ कर लेंगे, तो सही में बिल्कुल अंदर से, जड़ से जो खत्म हो जाएगा आप लोगों का खांसी और जुकाम भी। यहाँ तक कि मतलब नेक्स्ट ईयर भी आपको कभी भी नहीं होना स्टार्ट होगा ये खांसी। और चलिए स्टार्ट करते हैं। आपको जो है पहले, सबसे पहले अवॉइड करना होगा प्लास्टिक का। कोई भी आप जो बर्तन लेते हैं, प्लास्टिक के बर्तन में आप बिल्कुल भी यूज़ मत कीजिएगा। आप ऐसा वाला जो है बाउल ले सकते हैं, या स्टील की कटोरी ले सकते हैं आप। मैंने यहाँ पर ये लिया है। और आपको जो मिलाना होगा, आपको पता है कि मुलेठी, जिसके बारे में मैं बता रही हूँ, मैंने जो है स्टोर करके रखा हुआ है। वैसे ये ऑनलाइन में मिल जाता है इसका पाउडर, मगर हो सके तो आप अगर नेचुरल जो है अपने गाँव से, घर से, कहीं से भी आप जो है इसको मंगवा सकते हैं। और इसको जो है बारीक बारीक पाउडर बना लीजिएगा। मैंने जो है पाउडर बना के रखा हुआ है। ये एक्चुअली हमारे पहाड़ों का है। और अगर इसको जो है ढूंढना आसान है, वैसे ही काफ़ी ज़्यादा मार्केट में भी जो है आराम से मिल जाता है। आप इसको ले सकते हैं। ये मैंने पाउडर बना के रखा है, क्योंकि मुलेठी ऐसी चीज़ है, इसके अंदर जो है बहुत ज़्यादा प्रोटीन होता है, कैल्शियम होता है, वसा होता है, एंटीऑक्सीडेंट होता है, और एंटीबायोटिक को ये ऐसी काम करता है एंटीबायोटिक का, कि हमारे अंदर जो भी हमारे अंदर प्रॉब्लम्स होती है, जैसे सर्दी लगना, खांसी, जुकाम, नज़ला जिसे कहते हैं, वो लग जाता है विंटर्स में, सर्दियों में, आप इसको जो है खा सकते हैं। और इसको खाने का तरीका मैं बताऊंगी, बहुत ईजी। आपको जो है हाफ स्पून जो है आपको मुलेठी पाउडर लेना है। ये देखिए, अपने मुलेठी पाउडर आपने लेना है। ये मैंने ज़्यादा नहीं भरा है, ये आप इसको ले सकते हैं। ये मैं इसमें बाउल में डाल दूंगी मैं। और आपको इसके साथ साथ आपको इसमें डाला है शहद। शहद के बारे में तो आपको पता ही है, एंटीबायोटिक का काम करता है। यहाँ पर मेरे पास जो है शीशरी का जो है हनी है मेरे पास। अगर आपके पास ओरिजिनल हनी है, जैसे गाँव से, जैसे अगर आपके किसी विलेज से अगर आप लोग जो है रिलेट करते हो, तो वहाँ से आप ये मंगवा सकते हैं। और आपने जो है शहद लेना है, 1 चम्मच के करीब आपको जो है शहद लेना है। ये देखिए, शहद मैंने ले लिया है। अब आपको इसको, उसके अंदर जो है इसको मिक्स करना है इसको, क्योंकि थोड़ा सा ऐसा पाउडर होता है, ड्राई पाउडर होता है, इसको थोड़ा सा मिक्स करना थोड़ा सा दिक्कत करता है। इन दोनों को मिक्स करके आपको इसको लेना है। आपको इसको जो है सिर्फ एक टाइम जो है रात में, आपको जो है वीक में 3 टाइम्स लेना होगा। आपको जो इसमें इसको अच्छे से ऐड करना है। आप इसको जो है गर्म दूध के साथ भी ले सकते हैं, या गर्म पानी के साथ भी ले सकते हैं। इससे जो है आपकी जो बिल्कुल खांसी, नज़ला, जुकाम है, बिल्कुल ख़त्म हो जाएगा। और ये देखिए, बिल्कुल इसको मैं मिक्स कर लूँगी। इसको अच्छे से जो है इसका पेस्ट बना लेना है। आप इसको जो, अगर विंटर्स में जो है आप इसको जैसे सभी ले भी सकते हैं, जिनको नहीं भी आप वो ले सकते हैं, क्योंकि इससे जो है हमारी सर्दी लगना भी तो जो है कम हो जाएगा। ये देखिए, इसको बनाना बहुत आसान है। और विंटर्स में इसको जो है आप सभी इसको जो है सेवन कर सकते हैं, छोटे बच्चे से लेकर बड़े, आप सभी इसको जो है यूज़ कर सकते हैं। और बनाना बहुत आसान है। मुलेठी पाउडर और शहद को आपको लेना है। ये हमारा रेमेडी जो है तैयार हो चुका है। ये रेमेडी मेरी तैयार हो चुकी है। ये 1 से 2 चम्मच बन चुका है। और क्योंकि इसमें जो है शहद की क्वांटिटी भी थोड़ी एक्स्ट्रा थी, तो आप इसको जो है कम ज़्यादा भी कर सकते हैं थोड़ा सा, मगर ये आपको हाफ जो है स्पून ज़रूर लेना है, क्योंकि तभी इसका असर जो है ज़्यादा करेगा। और आप इसको जो है खा सकते हैं, गर्म पानी के साथ पी सकते हैं इसको, और गर्म दूध के साथ, क्योंकि ये थोड़ा सा ड्राई होता है, तो गले में जो है फंसने के चांसेस, ऐसा लगता है कि ड्राइनेस ज़्यादा आ चुकी है। और इसको आप जो हो सके तो नाइट में लें, क्योंकि हमारे नाइट में क्या होता है, हमारा जो वर्क है, हमारे जो बॉडी का जो सारा जो काम चलता है, पूरा वर्क जो होता है पूरा नाइट में ही होता है, जिससे कि हमें आराम से तसल्ली से जो है इसको जो है इसका जो है वर्क अंदर अच्छे से हो सके हमारी बॉडी के अंदर। इसे बहुत बनाना आसान है। आई होप आप लोगों को आज की रेमेडी अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी होगी तो प्लीज़ लाइक, शेयर, सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। अगर फर्स्ट टाइम मेरे वीडियो वॉच कर रहे हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। और साथ के साथ जो है रेड कलर का सब्सक्राइब का बटन है, सब्सक्राइब बेल को प्रेस कर दीजिए, जब भी मेरी कोई लेटेस्ट वीडियो आए तो सबसे पहले आप लोग इसको वॉच कर सके। बाय बाय, टेक केयर। ऐसी होम रेमेडीज में और आप लोगों के साथ शेयर करती रहूंगी। बाय बाय।